तो फ्रेंड्स आज का हमारा टॉपिक है कि विच मदरबोर्ड स्टैंड इज बेस्ट फॉर आईफोन रिपेयरिंग। तो पहले तो मैं बात बता दूं कि आईफोन रिपेयरिंग में आप कोई सा भी मदरबोर्ड स्टैंड यूज कर रहे हो आपका काम हो ही जाएगा। ऐसा नहीं है कि एक मदरबोर्ड स्टैंड की वजह से आपका काम रुकेगा। बट ये टॉपिक इसलिए बनाया कि बहुत सारे फोन कॉल्स भी आते हैं, हमारे स्टूडेंट्स भी अगर काम सीखने आते हैं तो उनका पहला क्वेश्चन ये होता है कि सर कौन सा मदरबोर्ड स्टैंड हम लें जिससे हमारा काम बेस्ट हो। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात कर रहे हैं। आपका मदरबोर्ड स्टैंड एक्चुअली आप कोई भी मदरबोर्ड स्टैंड